घने हरे भरे सुंदर वन जंगल में हर तरफ खुशहाली थी। हिरण खुले मैदानों में दौड़ते थे। बंदर पेड़ों पर झूलते थे। हाथी तालाब में नहाते थे और खरगोशों के झुंड घास के मैदानों में खेलते थे। लेकिन इस खुशी पर एक साया था। उस साये का नाम था शेर बादशाह भैरव। भैरव बहुत ताकतवर था, लेकिन उतना ही आलसी भी। वो खुद शिकार करने में मेहनत नहीं करता था। जंगल में घूमकर सुनो जंगल वालों, रोज एक जानवर मेरे खाने के लिए खुद आएगा, वरना मैं पूरे जंगल को उजाड़ दूंगा। डर के मारे जानवर मान गए। हर दिन बारी बारी से एक जानवर शेर की गुफा में जाता और फिर कभी लौटकर नहीं आता। जंगल में मातम छा गया। हंसी गायब, खेल गायब, उम्मीद गायब। उसी जंगल में रहता था एक छोटा सा सफेद मासूम दिखने वाला खरगोश, चिंटू। छोटा था पर दिमाग बिजली जैसा तेज। एक दिन सभा बुलाई गई। ऐसे कब तक चलेगा? हम खत्म हो जाएंगे। हिरण रोते हुए बोला, आज नहीं तो कल हमारी बारी है। तभी चिंटू आगे आया। उसकी आंखों में डर नहीं, आग थी। मैं जाऊंगा आज शेर के पास। सब चौंक गए। तुम तो एक निवाला हो। चिंटू मुस्कुराया। ताकत से नहीं, दिमाग से लड़ाई जीतूंगा। सुबह का सूरज उग रहा था। घास पर ओस चमक रही थी। चिंटू धीरे धीरे शेर की गुफा की तरफ चल रहा था, लेकिन जानबूझकर बहुत देर कर रहा था। रास्ते में मिट्टी उड़ाता, पत्थरों पर कूदता, घड़ी देखता, मुस्कुराता। उसे पता था शेर गुस्से में होगा। गुफा में बैठे भैरव की आंखें लाल थीं। इतनी देर मेरी हिम्मत कैसे हुई किसी का इतना इंतजार करने की? तभी चिंटू हांफता हुआ पहुंचा। महाराज, गलती मेरी नहीं। शेर गरजा। तो किसकी है? चिंटू डरने का नाटक करते हुए बोला, महाराज, मैं तो समय पर आ रहा था, लेकिन रास्ते में एक और शेर मिल गया। शेर चौंका। दूसरा शेर मेरे जंगल में? हाँ महाराज, उसने कहा, अब जंगल का असली राजा वही है। अब भैरव का अहंकार जल उठा। मुझे दिखाओ उसे, अभी खत्म करता हूँ। चिंटू मन ही मन मुस्कुराया। फंसा। चिंटू शेर को जंगल के बीच एक पुराने गहरे कुएं के पास ले गया। कुआं शांत था, पानी शीशे जैसा साफ। चिंटू बोला, महाराज, वो अंदर छिपा है। शेर ने झांका। पानी में उसे दिखा एक और शेर, उतना ही डरावना, उतना ही गुस्से में। असल में वो उसकी अपनी परछाई थी। शेर गरजा, परछाई भैरव बौखला गया। मेरी नकल करता है, अभी खत्म करता हूँ। और गुस्से में बिना सोचे सीधा कुएं में छलांग लगा दी। पानी उछला, लहरें उठी और कुछ ही देर में शेर डूब गया। चिंटू धीरे से कुएं के पास आया, झांका, फिर आसमान की तरफ देखा, गहरी सांस ली
जंगल आजाद हो गया। जब खबर फैली, पूरा जंगल दौड़ पड़ा। हिरण खुशी से कूदे, बंदर नाचे, हाथियों ने चिंगारी का जश्न मनाया। सबने चिंटू को कंधों पर उठा लिया। हाथी बोला, आज से तुम हमारे बुद्धिवीर हो। उल्लू बोला, ताकत हार गई, दिमाग जीत गया। चिंटू मुस्कुराया। जब हम एक होते हैं तो सबसे बड़ा डर भी छोटा हो जाता है। ताकत से बड़ी चीज है अक्ल, घमंड हमेशा हारता है। मिलकर रहें तो कोई अत्याचारी नहीं टिकता। छोटा होना कमजोरी नहीं, दिमाग हो तो वही सबसे बड़ा